अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, वेलकम टू कौसम मचाले फैमिली। तो आज यहाँ पर हम लोग आए हैं सासू माँ के उधर, क्योंकि हम लोगों को उन्होंने बुलाए हैं नाश्ते के लिए। तो ये यही समझ लो कि नाश्ता और खाना दोनों एक साथ ही हो रहा था हमारा, क्योंकि उन्होंने सालन, चावल, रोटी, चाय वगैरह सब एक साथ बना लिए थे। तो हम लोगों को बुलाए थे खाने के लिए, तो हम लोग ऊपर चले गए थे। यूँ समझ लो कि हमारा हो गया था ब्रंच, खाना और नाश्ता साथ में। तो हम लोगों ने फटाफट से खा लिए सब ने बैठकर यहाँ पर। फिर हम लोगों को जाना था विजय सेल वॉशिंग मशीन देखने के लिए। चलिए, अल्लाह हाफिज़।